आज हम बनाएंगे मैजिक सिरप फॉर कॉफ एंड कोल्ड। विंटर्स में आपको सेहतमंद रहना है तो इसे ज़रूर बना कर रख ले। पानी में अजवाइन, सौंफ, काला नमक, गुड़, ग्रेटेड जिंजर, टर्मरिक, दालचीनी, लौंग, काली मिर्च, बे लीव्स, बेसिल लीव्स, गुआवा लीव्स डालकर पका ले। ठंडा कर इसे साफ जार में निकाल ले। इसमें हनी मिलाकर फ्रिज में रख लें। जब भी आपको सर्दी खांसी हो इसे निकाल कर हल्का सा गर्म कर सुबह इस तरह पी ले और एंजॉय करें।